अलहमदल्ला इबादी अल्लाह सुबहाना व तआला ने हमें तालीम दी और बताया वला तेर वाजेरा तुम विज़रा उखरा कि कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा यानी जो हमने किया है हम उसी के जवाब दे जो कुछ हम कर रहे हैं इस अमल का जो मैंने किया कोई दूसरा जवाब दे नहीं है कुछ भी हो जाए इसका भुगतना मुझे ही है जो कुछ मैं कर रहा हूँ और फिर दूसरी जगह बताया कि जो बुराई आप करेंगे और दूसरे को उस बुराई की दावत देंगे आप तो जिस शख्स ने मैंने जो बुराई की है ये तो वही उसूल है कि वला ताजर वा तू विजरा ये बुराई मैंने सोच कर समझ कर इख्तियार की है अपना इरादा इस्तेमाल किया है मैंने इसमें इसलिए इसका जिम्मेदार तो मैं ही हूँ इसका वजन कोई दूसरा उठाने वाला नहीं उठाएगा मगर चूंकि किसी और शख्स ने मुझे दावत दी थी इससे पहले ये बुराई मेरे जहन में नहीं थी उस शख्स के दावत देने की वजह से मैंने ये बुराई इख्तियार की तो इस बुराई का एक हिस्सा उस शख्स को जरूर पहुँचेगा जिसने मुझे इस बुराई की दावत दी थी याद रखिए जो पिछली हमने वीडियो में बात की थी कि जो चीज़ हम देख लेते हैं फौरन किसी और को भेज देते हैं और वो चीज़ अगर गलत है तो जो शख्स उस पर अमल करेगा वो तो अपनी ज़िम्मेदार खुद होगा मगर उसका एक हिस्सा मेरे हिसाब में भी ज़रूर पहुंचेगा कि ये मैंने गलत बात उस तक पहुंचाई। मुफसरीन कहते हैं कि इस ज़मीन पर पहला कत्ल वो हुआ जिसे हम हाबील और काबिल के किस्से में जानते हैं कि आदम आदम के एक भाई एक बेटे ने यानी उनकी औलाद में से एक ने अपने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया जो लोग कुरान सुन्नत में जिन्होंने अपनी ज़िंदगी सर्फ़ की, की है उन्होंने बताया कि कयामत तक जो कत्ल भी होते रहेंगे उनका एक हिस्सा उस शख्स के हिस्से में लिखा जाएगा जिसने कत्ल की इब्तदा की अल्लाह अकबर अल्लाह ऐसे ऐसे कामों से हम सबको महफूज रखे अंदाज़ा लगाइए इस कायनात में करोड़ों अरबों कत्ल हो चुके हैं जिन लोगों ने अपनी मर्ज़ी से किए हैं वो जो कुछ किया है मगर उसका एक हिस्सा उस शख्स को ज़रूर पहुंचेगा जिसने कत्ल की इब्तदा की इसीलिए याद रखिए मेरे दोस्तों अजीजों कभी भी कोई बात ऐसी बात ना करें दूसरे तक ना पहुंचाएं या ख़ुद भी किसी को ऐसी तालीम ना दें जो बुरी तालीम है बुराई की तरफ दावत देती है कि मैंने तो उसे कह दिया और लाओबाली तौर तो पर ऐसे ही कह दिया मगर अगर किसी शख्स ने उसे किया जानबूझ कर किया तो अपने अमल का तो वो ज़िम्मेदार है ही मगर उसका एक बुराई का हिस्सा मेरे जिम्मे भी लिखा जाएगा वो एक झूठ मेरे मेरे हिसाब में भी लिखा जाएगा कि मैंने किसी को दावत दी इसी तरह इसके दूसरे पहलू को देख लीजिए कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर आज तक जिन लोगों ने भी भलाई और ख़ैर की दावत दी है और हम तक पहुंची है जब हम उस पर अमल करते हैं तो उस भलाई और ख़ैर का एक हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह उन तक खुद ब खुद पहुँच जाता है इसी तरह हमें चाहिए कि ये जो फ़ोन हमारे हाथ में जिसे मोबाइल कहते हैं ये इंटरनेट है ये टिकट है और भी पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं जो आप लोगों को मालूम है इस पर जो अच्छी चीज़ें हैं जो भलाई और ख़ैर दावत है किसी हदीस का टुकड़ा है किसी कुरान का है कोई अच्छी बात है वो जब सुने तो खुद भी उस पर अमल करें और दूसरे लोगों तक भी उसे पहुंचाएं। अंदाज़ा लगाइए उस भलाई को पहुंचाने में चाहे किसी ने अमल किया या नहीं किया मगर अगर आपने किसी दूसरे तक पहुंचा दी तो कम से कम आपको ये हिस्सा तो पहुंच जाएगा कि एक भलाई और ख़ैर का काम आपने दूसरे तक पहुंचाया। अल्लाह के रसूल सलाम ने विदा पर जब अपना पैगाम खुदा विदा का खुतबा दिया जब आपने अपनी तकरीर ख़त्म कर दी और साहबा से पूछा कि मैंने तुम तक बात पहुँचा दी या नहीं और साहबा कराम ने कहा अरे अल्लाह के रसूल आपने हक़ अदा कर दिया तो आपने अल्लाह अकबर इस तरह उंगली पर उठाई कहा मतलब था कि अल्लाह मतलब था कि अल्लाह तवालब है देख ले इन साहबा की गवाही कि मैंने आज तक मैंने तेरा पैगाम इन तक पहुँचा दिया है उसके बाद आप सल्ला वम नेकराम को मुखातिब किया और फरमाया फ़यल्स शाहदुलिब है मेरे साहबा आज जो कुछ मैंने कहा है तुम यहाँ पर शाहिद हो मौजूद हो तुमने सुन लिया है अब तुम्हारा ये काम है कि जो गायब है उन तक ये पैगाम पहुँचा दो आज हम तक चौदह सौ साल साढ़े चौदह सौ साल बाद ये पैगाम जिन शहीद और नेक रूहों के जरिए पहुँचा शहीद और नेक लोगों के जरिए पहुँचा हम जब उस पर अमल करते हैं तो इन शाला तल इस भलाई और ख़ैर का एक हिस्सा उन्हें ज़रूर पहुँचाएगा पहुँच जाएगा इन इसी तरह मेरे अजीज़ों मेरे दोस्तों मैं ये जो बातें आप तक करता हूँ ये कुरान सुन्नत की जो बात आप तक पहुँचाता हूँ ये भी आप दूसरों तक पहुँचाएँ हम उस पर अमल करेंगे तो फब हमारा हमारा अल्लाह के पास है और अगर नहीं तो कम से कम ये भलाई और खैर तो हमारे हिस्से में आ जाएगी कि आपने कुरान और ये सुन्नत की दावत दूसरे तक दी और उस पर अगर कोई अमल करेगा अंदाज़ा लगाइए तो वो अपनी भलाई तो कमाएगा ही मगर इन जब तक इस भलाई का हिस्सा चलता रहेगा आपके नाम आया माल में इनशा तला भलाई और खैर लिखी जाएगी आपने कोई पैगाम ऐसा पहुंचाया जिसमें नमाज की दावत थी अच्छे अमल की दावत थी सच्चाई और खैर की दावत थी नेकी और भलाई की दावत थी वो किसी ने सुनकर उस पर अमल करना शुरू कर दिया इन ताला ये अमल खैर आपके हिस्से में लिखा जाता रहेगा ये है वो बात जो मैं आप तक पहुँचाना चाह रहा हूँ कि कुरान और सुन्नत, नेकी भलाई खैर अल्लाह का हुक्म रसूल सलातम की सुनतें सहबा इकराम के अमल बुज़ुर्गान दीन की ज़िंदगी जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजरी है ये सब हमारे लिए राह खैर की राह है ये हमें खुद अमल करना चाहिए और अगर अपने कान से सुने तो अगर गलत बात है तो तहक़ीक कर लें उसकी दूसरे तक ना पहुँचाएँ अगर भलाई भी है तो देख लें कि कुरान सुनत की है कि नहीं है वो स्टोरी हैं वो कहानी हैं जिनका न कुरान से ताल्लुक़ है ना हदीस से ताल्लुक़ है कभी किसी के सामने बुराई ना करें अगर आप सुन रहे हैं कैसे कैसे कारनामे हैं कि फला शख्स जो है वो पानी पर तैर रहा है हवा में उड़ सकता है दीवार उसके साथ चल रही है कोई सनद नहीं है कुरान सुन्नत में ऐसे किस्सों की खबरदार किसी के सामने बयान ना करें ये बेदलील बेदलील कहानी है हाँ जो कुछ कुरान सुन्नत से साबित है दूसरों तक पहुँचाएँ जो आप तक पहुँच रहा है इनशाला उसके अमल खैर का एक हिस्सा जो भलाई और ख़ैर अल्लाह के रसूल ने फरमाया फ़ायबूबल व शाहदायब इन शाह तप के और मेरे नाम आवाल में लिखी जाती रहेगी हम खुद उस पर अमल करें दूसरों को अमल की दावत दें गौर से सुन लीजिए फिर कोई भी ऐसी बात जो गलत बात है उसको फैलाने के लिए आखिर एक बटन दबाकर दूसरे दूसरों तक पहुँचाने की जिम्मेदार ना बने हाँ भलाई और खैर की दावत दूसरों तक पहुंचाने के ज़िम्मेदार बने ये मेरी और आपकी ड्यूटी भी है हमारी दीनी ज़िम्मेदारी भी है इन आपका और हमारा आज़ाद अल्लाह के यहाँ महफूज है अल्लाह मुझे और आपको नेक बातों की तर, करने की तल्कन और उन पर अमल करने की तोफ़ीता फ़रमाए वमा अलैन अलबला आखिर तमामा अनिलहमदल्ह रबी आलमिन